कामयाबी कभी ऐसे नहीं मिलती। अल्बर्ट आइंस्टीन एक बड़े ही कमाल की राय लिखी है, आप ज़िंदगी में खुद को वैसे मत बनाओ जैसे कि आप बहुत कमज़ोर हो। आप कभी ऐसे मत सोचो कि यार ये काम बहुत मुश्किल है। सच बताऊं तो इस जीवन में हर एक चीज़ आपकी सोच पर निर्भर करती है। जिस वक्त आप सो रहे होते हो, कहीं दूर किसी घर के कोने में कोई लड़का रात को जग के मेहनत कर रहा होता है। देखो, या तो कहानियाँ बनाओ या तो अपनी कहानी खुद लिखो।